नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube चैनल पर। मैं हरीश यादव स्वागत करता हूं आप सभी का। आज बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करने वाला हूं कि छोटे बच्चों की देखरेख कैसे की जाए। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और हाँ, अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, है ना। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि जो छोटे बच्चे हैं उनकी देखरेख कैसे करी जाए। जैसे कोई भी फार्मर किसी भी जगह से अगर बच्चे खरीद कर लाता है तो शुरुआती दौर पर कौन कौन सी समस्याएं आती हैं, कौन कौन सी परेशानी आती हैं उस फार्मर के लिए, उसके बारे में डिटेल डिस्क्रिप्शन मिलेगा इस वीडियो में आपको। साथ में ये भी जानेंगे कि कैसे हम उनकी देखरेख करें और ना कैसे डाइट दें उनको, तो अच्छा से अच्छा हम उनका ग्रोथ कर सकें। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हरीश यादव स्वागत करता हूं मेरे YouTube चैनल पर। आज मैं आपको मनोज जी से मिलवाने वाला हूं जो गोट फार्मिंग करते हैं और ट्रेडिंग भी करते हैं। ये लाइव गोट इम्पोर्टर और एक्सपोर्टर भी हैं। तो आज हम इनसे जानेंगे कि जो छोटे बच्चे होते हैं जिनकी उम्र 3 से 4 महीने होती है, जब कोई नया फार्मर उनको लेकर आता है तो क्या क्या चीज़ें देख रेख में लानी चाहिए, है ना। क्या क्या दिक्कतें आती हैं उनको, जैसे शुरुआती दौर पर लूज मोशन का होना, क्लाइमेट चेंज होने की वजह से, है ना, सर्दी जुकाम आना। इसके बारे में डिटेल में जानेंगे मनोज जी से। जी सर। हाँ जी, आपने जो पूछा वो अच्छा सवाल है। खासकर किसानों के लिए जो नए सोच रहे हैं या कर रहे हैं या जिनने स्टार्ट कर दिया उनके लिए ये फ़ायदेमंद रहेगा। पहला ये है कि जैसे जो बच्चे हम दूसरी जगह से लेके आते हैं, फार्मर से लेके आते हैं और दूसरे फार्मरों को हम देते हैं, उनमें आने वाली जो शुरुआती परेशानी, जैसे मेरे पास अभी 2 बच्चे देख रहे हैं, ये बहुत ही वीकनेस में हैं। इन बच्चों में क्या होता है, आने के बाद जो सफ़र के दौरान इनका जो पेट का सर्कुलर है जो ऊपर नीचे हो जाना, मतलब एक तरह से अलट पलट जाना, ये इसी कारण इनका एक स्टार्ट हो जाता है। दूसरा, खान पीन जो फार्मर से और दूसरे जगह के फार्मर्स में आने में पानी का चेंज होना, मौसम का चेंज होना, इनका बॉडी का टेम्परेचर बदलना, इसके कारण से इनको जो परेशानियां खड़ी होती हैं। जो मेन परेशानी होती है, पहला दस्त आना। दस्त आने में क्या, जानवर एकदम से वीकनेस में आ जाता है। वीकनेस में आने के बाद ये खाना पीना कम कर देता है। साथ में उसी जैसे पानी पिएगा, पानी पीने के बाद इनको पेट की समस्या चालू होती है, लीवर से संबंधित, जिसमें जुकाम आता है। जुकाम होते हैं, अंदर अंदर इनका जो फेफड़ा होता है वो सूखने लगता है। ये कमजोरी इनके खासकर पहचान है। इनका ये कोई बीमारी नहीं होती, ये क्लाइमेट और परिवर्तन होता है पानी और खान पीन का। इनमें लक्षण ये लगते हैं, स्वस्थ खड़े होने लगते हैं, खान पीन बंद करने लगते हैं, नाक का आना चालू, दस्त चालू, पीला पेशाब होना, ये खासकर इनकी पहचान है। इनको सबसे पहले स्टार्टिंग आपके आते समय से इनको साफ़ सुथरा पानी 2-3 दिन दे। उसके बाद इनको लीवर टॉनिक, विशेषकर लीवर टॉनिक दे, जो होने वाली इनकी सबसे बड़ी समस्या है। क्योंकि सारी समस्या जो चालू होती है लीवर, पेट से होती है। इनका पूरा खाने का जो डाइजेशन बिगड़ता है पेट के कारण। तो सबसे पहले लीवर टॉनिक दे, जिससे इनका अंदर से स्टेबल हो सके, ग्रोथ आ सके, इनको वीकनेस नहीं स्टार्ट हो, इनके शारीरिक विकास कमज़ोर होने लगता है। तो सबसे पहले इनको लीवर टॉनिक दें। उसके बाद इनको ऐसा खाना दें जो आसानी से खा सकें और कम से कम में भी आए, साथ में इनको अच्छा आहार भी लगे और ये रुचि लगा के खा सकें। हरी पत्ती हो गई आपका, हरे चारे में हो गया, सूखे चारे में हो गया, कुछ सप्लीमेंट्री हो गई आपका, कुछ मिनरल्स वगैरह भी दे सकते हैं। जैसे जैसे इनको लक्षण दिखे, दस्त का बंद करने का उपाय देखें, जो उसमें उपयोगी दवा हो डॉक्टरी सलाह से वो ले। जुकाम में इनका रोकथाम करें, जिससे ये बच्चे वीकनेस में नहीं आए। अभी आप मेरे सामने 2 बच्चे देख रहे हैं जो बेहद ही वीकनेस कमजोरी में है। ये आप मान लीजिए उदाहरण के रूप में अगर 100 बच्चे लाते हैं तो 100 में से 2, 4, 5 ऐसे बच्चे वीकनेस में आ ही जाते हैं। तो उनका विशेषकर सभी बच्चों का विशेष ध्यान रखें। सुबह शाम इनको साफ़ सुथरा पानी दें, खान पीन चेक करें और लाते समय कम से कम 1 महीने तक इनका देख रेख बहुत ही केयरफुल करें, जिससे इनकी ये स्थिति ना आ सके। क्योंकि ये स्थिति आती है हमारे न देख रेख करने में। तो इससे अगर ये करेंगे तो आपको किसी प्रकार का हानि और घाटे का कोई भी एक सामने कोई भी परेशानी नहीं खड़ी होगी जिससे आपको घाटा हो सके या बच्चे मरे। अगर ये देख रेख, जैसे अभी ये बच्चे एकदम से वीकनेस में रहे, अभी ये वीकनेस से निकल आए, लेकिन अभी इनको स्टेबल होने में कम से कम 2 महीने लगेंगे।
है ना। तो जैसे ये लूज मोशन की शिकायत भी है इसको, है ना। तो लूज मोशन, हाँ जी, लूज मोशन की शिकायत है, और जैसे क्लाइमेट चेंज होने की वजह से इसमें मुंह में छाले वगैरह भी आते हैं क्या, या वो जो प्राइमरी सिम्टम्स होते हैं वो भी देखने मिलते हैं? नहीं आ सकते हैं, बराबर आ सकते। देखिए क्या होता है, जब परिवर्तन होता है खान पीन का तो मुंह में छाले आना, क्योंकि लीवर से संबंधित होता है सबसे पहले, पेट से। तो उसके लिए हम एंथ्रोटॉक्सिमिया का टीका इनको पहले लगवाते हैं डॉक्टरी सलाह से, डॉक्टरी मदद से। एंथ्रोटॉक्सिमिया का जो लीवर से संबंधित ही होता है, पेट से, जो इन मुंह में छाले आ जाते हैं यहाँ पे, या करेंगे तो इनकी जबान में छाले आ जाएंगे। और ये नाक जमना, ये होना, ये मेन कारण है। ये कोई बीमारी नहीं है, ये इफेक्ट होता है जगह परिवर्तन का, क्लाइमेट का। तो इससे आप इनको दूसरा, इनमें बच्चों में विशेष ध्यान दें। देखिए आप अगर देख सके तो इनमें जुएं की मात्रा बहुत है। ये बच्चों में सबसे विकास दर रोकने का कारक है। अगर हम देखते हैं कि ये कमज़ोर होता जा रहा, हम ध्यान नहीं देंगे, ये खासकर जुएं के कारण होता है। ये इनका पूरा बॉडी का खून चूसते रहते हैं और हमें पता नहीं चलता, बच्चा एकदम से कमज़ोर होकर मरने लगता है। इसमें भी देखेंगे हमने बाल हटा के और उसके जुएं हटाएं, आज उसके ऊपर कोई भी जुएं नहीं। जी जी सर, बहुत ही बढ़िया जानकारी लगी, है ना। और किसानों को मदद भी मिलेगी, जो नए फार्मर हैं उनको बहुत मदद मिलेगी इस वीडियो से, कि अपने आने वाले जो छोटे बच्चे हैं, जो नए फार्मर हैं, जो छोटे बच्चों से शुरुआत करना चाहते हैं फार्म की, तो कैसे उनकी देख रेख करें, है ना। आपको जानकारी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और हाँ, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू वेरी मच।